हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ आहूजा SRX 510 मॉडल का बॉक्स अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ और इस बॉक्स के बारे में सब कुछ बताते हैं। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं एक बॉक्स को ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे देख सकते हो मैंने बॉक्स को ओपन कर दिया है। इस वीडियो को स्पीड किया है ताकि आप लोगों का टाइम वेस्ट ज़्यादा ना हो। और यहाँ पे देख सकते हो आहूजा SRX 510 मॉडल का बॉक्स अनबॉक्स हो चुका है। अभी करते हैं दूसरे बॉक्स का अनबॉक्सिंग। स्क्रीन पर देख सकते हो मैं दूसरे बॉक्स का भी अनबॉक्सिंग करना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे बॉक्स का कार्टन को मैंने बाहर निकाल दे दिया है और आप बॉक्स का ऊपर जो पन्नी लगा हुआ है इसको रिमूव करके दिखाता हूँ। और ये पन्नी भी निकल गया है, यहाँ पे देख सकते हो। और ये रहा फ्रंट लुक बॉक्स का, जो बहुत ही तगड़ा ग्रिल में आता है। और यहाँ पे आहूजा का ब्रांडिंग लिखा हुआ है नीचे की तरफ। और इसका बैक साइड भी दिखाता हूँ। और उससे पहले इसका जो बॉडी है ये बहुत ही मजबूत क्वालिटी का बॉडी है और पेंट भी बहुत अच्छा क्वालिटी का है। और अभी आपको यहाँ पे कनेक्शन के बारे में दिखाता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है आहूजा का ब्रांडिंग नेम, मॉडल नंबर और यहाँ पे वर्ड भी लिखा हुआ है। और 50 हर्ट्ज से 20 हर्ट्ज तक आउटपुट। और यहाँ पे देख सकते हो स्पीकर कनेक्शन के लिए भी दिया गया है। और यहाँ पे टर्मिनल कनेक्शन, ट्रिप कनेक्शन भी सिस्टम दिया गया है। और इस पर भी सेम टू सेम है। और अभी इस बॉक्स का साउंड क्वालिटी आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। अब साउंड चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने सॉन्ग को कर दिया है प्ले और यहाँ पे वॉल्यूम को थोड़ा बढ़ा लेना है। आई होप आप लोगों को मेरे वीडियो अच्छे लगे होंगे। अगर इसी तरह और वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखना। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए बाय बाय।